ॐ सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शांति शांति शांति। हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू बीएसएससीआई सर्च टू रिसर्च। तोमादेर सकलके आरो एकबार स्वागत जानाई। बेश किछुदिन गैप देवार पर पुनराय आमरा हाजिर होयेछि सर्च टू रिसर्च निये। একদিকে নেট পরীক্ষা জানান দিচ্ছে একদম খুব কাছাকাছি চলে এসেছে নেট সেট, আর আমরা যারা নেট সেট পরীক্ষা দিই, নেট সেটে সফল হওয়ার স্বপ্ন দেখি, তাদের আসল স্বপ্ন কিন্তু লুকায়িত থাকে রিসার্চে, ভালো একজন গবেষক হয়ে ওঠার লড়াই। সো যারা সংস্কৃতকে নিয়ে গবেষণা করতে চাইছো, তাদের সেই গবেষণার জন্যে একেবারে সূচনা লগ্ন থেকে সার্চ টু রিসার্চ তোমাদের হাতে ধরিয়ে গবেষণাতে যাতে উন্নীত করা যায় সেই চেষ্টায় প্রতিনিয়ত করে চলেছে। এবং আমাদের সেই চেষ্টায় আমাদের সঙ্গে বরাবর সহযোগিতা করে এসেছেন বিভিন্ন ইউনিভার্সিটি, সেন্ট্রাল সংস্কৃত ইউনিভার্সিটি থেকে শুরু করে ভারতবর্ষের সমস্ত ইউনিভার্সিটির প্রখ্যাত এক্সপার্টস, অভিজ্ঞ শিক্ষক শিক্ষিকা, অধ্যাপক অধ্যাপিকারা, যাদের যে সমস্ত আচার্যদের হাত ধরে আমরা শিখেছি ন্যায়তে কিভাবে গবেষণা করতে হয়, বেদান্তে গবেষণার কি কি স্কোপ আছে, প্রতি মুহূর্তে আমরা তাদের হাত ধরে জেনেছি প্রতিটি শাস্ত্রের ভেতরকার প্রবেশ পথ, গবেষণার প্রবেশ পথ। আজকে আমরা এই একটু অন্যরকম একটি বিষয় নিয়ে আলোচনা করব। আজকে আমাদের যে টপিক সেটা হলো স্কোপ অফ রিসার্চ ইন ডান্স অ্যান্ড ডান্স ফর্মস ফ্রম সংস্কৃত ড্রামা অ্যান্ড লিটারেচার। সংস্কৃত যে নাটক এবং সংস্কৃত সাহিত্যে নৃত্যের যে সমস্ত কৌশলগুলো নিয়ে আলোচনা হয়েছে সেই জায়গাতে কি ধরনের গবেষণা হতে পারে, এবং আজকে আমাদের সঙ্গে যাকে আমরা পেয়েছি, আমরা অত্যন্ত ভাগ্যবান মনে করছি, আমরা পেয়েছি কল্যাণী ফাগড়ে মহাশয়াকে। আমি কল্যাণী ফাগড়ে মহাশয়াকে স্বাগত জানাচ্ছি সার্চ টু রিসার্চ প্ল্যাটফর্মে, যিনি অতিথি সহকারী অধ্যাপক, নাট্যশাস্ত্র বিভাগ, কেন্দ্রীয় সংস্কৃত বিশ্ববিদ্যালয়, ভোপাল ক্যাম্পাস। তো আমরা আর খুব বেশি দেরি করব না, আজকের সেশনে আমরা প্রবেশ করব। এবং আজকের সেশনের প্রথমেই স্বাগত ভাষণ আমি দিতে অনুরোধ করব আমাদের সকলের প্রিয় চন্দ্রিমাকে। চন্দ্রিমা সাহা, রিসার্চ স্কলার, ডিপার্টমেন্ট অফ সংস্কৃত, গুয়াহাটি ইউনিভার্সিটি, আসাম। তো আমি চন্দ্রিমাকে বলবো স্বাগত ভাষণের মাধ্যমে আজকের এই সেশনটা শুরু করার জন্য। চন্দ্রিমা, হ্যালো স্যার, শোনা যাচ্ছে? হ্যাঁ হ্যাঁ, শোনা যাচ্ছে। ঠিক আছে, नमस्कार। बीएसएसआई सर्च टू रिसर्च के तरफ से मैं चंद्रिमा साहा, शोध छात्रा, संस्कृत विभाग, गुवाहाटी विश्वविद्यालय से सभी को निवेदित करती हूँ सांध्यकालीन शुभेच्छा व प्रणाम। गुरुजनों को नमस्कार और हार्दिक श्रद्धांजलि, और उपस्थित अन्य श्रोत्री वर्ग को सुस्वागत। आज हम सबके साथ इस सत्र में उपस्थित है श्रद्धेया अध्यापिका डॉक्टर कल्याणी फाड़जे महोदया, वे केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय भोपाल कैंपस के संस्कृत नाट्यशास्त्र विभाग की एक प्रसिद्ध सहकारिणी अध्यापिका के रूप में कार्यरत है। नृत्य कला और गायन कला भारतीय संस्कृति का एक प्रसिद्ध अंग है। इस पर सामान्य ज्ञान रहना हम सब लोगों के लिए अत्यावश्यक है, इसलिए इस भव्य सत्र आयोजित किए गए हैं बीएसएसआई सर्च टू रिसर्च के द्वारा। कल्याणी मैम ओडिसी जोनर के एक प्रसिद्ध डांसर है। वह अपना स्नातक और स्नातकोत्तर की डिग्री केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय से प्राप्त किए हैं। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे स्टेज परफॉर्म भी किए हैं। वह भारत सरकार की तरफ से सीनियर फेलोशिप तथा जूनियर फेलोशिप भी प्राप्त की है।
लगभग 10 संस्कृत नाटकों में मुख्य चरित्र की भूमिका अच्छे से निभाई है और बहुत सारे डांसेस में वह अच्छे से कोरियोग्राफ भी किए हैं। मैम को उनको उनके विषय में सभी को परिचित कराने में मैं अपने आप को बहुत गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ और इस सत्र में जुड़ने के लिए महाशया को बहुत बहुत धन्यवाद तथा प्रणाम ज्ञापन करती हूँ और विभिन्न प्रांतों से जुड़े हुए सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत अभिनंदन तथा आभार व्यक्त कर रही हूँ। सभी लोग इस सत्र के अंत तक जुड़कर सत्र का लाभ उठाएं, यही आशा करती हूँ। नमस्कार सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद। চন্দ্রিমাকে অসংখ্য ধন্যবাদ। বরাবরের মতো এবারেও আমাদের সত্রের প্রথমেই চন্দ্রিমার ভাষণ দিয়ে আমরা শুরু করলাম আজকের সত্র। আমি আর দেরি করতে চাইছি না, বা আর মনে হচ্ছে কখন শুরু হবে, তো আমি এই মুহূর্তে কল্যাণী ফাগড়ে মহাশয়াকে অনুরোধ করব বলার জন্যে। ম্যাম नमस्कार, सभी को सादर नमस्कार। अमित जी, चंद्रमा जी, थैंक यू फॉर द वंडरफुल इंट्रोडक्शन। मैं पहले तो सहृदय आभार व्यक्त करना चाहती हूँ BSSEI का, जिन्होंने आज मुझे यहाँ आमंत्रित किया। जैसे कि मेरे परिचय में बताया कि मैं पिछले 20 वर्षों से अधिक समय से उड़ीसी नृत्य कर रही हूँ, परफॉर्म कर रही हूँ, सिखा रही हूँ और सीख भी रही हूँ। हाल ही में मैंने सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी में नाट्य शास्त्र विभाग में एज अ गेस्ट लेक्चरर नियुक्ति ली है। सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी में ये जो नया विभाग खुला है उसका उद्देश्य मुख्य रूप से है नाट्य शास्त्र का अध्ययन, अध्यापन एवं नाट्य शास्त्रीय सिद्धांतों का समकालिक रंगमंच में प्रयोग। विश्व की सबसे प्राचीनतम संस्कृत नाट्य परंपरा का प्रचार एवं निर्वहन इस केंद्र का उद्देश्य है और मुझे बहुत खुशी है आज यहाँ आप सबके सामने उपस्थित होते हुए। मैं चाहूंगी कि जितना हो सके हम ये सेशन इंटरैक्टिव रखें, क्योंकि ये एक प्रायोगिक विषय है और मुझे लगता है कि मैं जितना जान पाऊंगी कि आपका क्या रिस्पॉन्स है उतना मुझे भी समझ में आएगा कि मैं किस दिशा में बोलना शुरू करूँ। सबसे पहले तो आज का बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है स्कोप ऑफ रिसर्च इन डांस एंड डांस फॉर्म्स फ्रॉम संस्कृत ड्रामा एंड लिटरेचर। तो जब मैंने बात की अनंत जी से इस बारे में और उन्होंने ये टॉपिक मुझे दिया, तो सबसे पहला विचार मेरे मन में आया कि संस्कृत भाषा जो है वो नृत्य और नाट्य के लिए बहुत ही एक अभिन्न अंग है उसका। और मुझे लगता है कि बहुत सारी चीजें हैं जो लेंड करती हैं डांस में भी, जो कि भाषा की वजह से होती हैं। कई बार हम ऐसी बात भी करते हैं कि कैसे हम भाषा को और अच्छे से समझ सके कि उससे हम नृत्य को और उभार पाए। और भाषा के साथ आत्मीयता बहुत ज्यादा जरूरी है ये समझने के लिए कि हम क्या प्रयोग नृत्य में कर सकते हैं और किन दिशाओं में प्रयोग कर सकते हैं। हम इसके रिसर्च स्कोप में जाने से पहले थोड़ा सा मैं इस बारे में बात करना चाहूंगी कि नृत्य है क्या। तो हमारा नाट्य शास्त्र में नृत्य से ज्यादा नृत्य ये एक शब्द का प्रयोग हुआ है। नृत्य जो है वो ताल लया लयाश्रय ताल और लय पर आश्रित है। जो अभी जो स्वरूप हम नृत्य का देखते हैं वो एक बहुत अलग स्वरूप है जो उस समय बताया गया उससे। अब हम प्रोसीनियम स्टेजेस पे अलग अलग शास्त्रीय नृत्य देखते हैं। अभी भारत में हमारे 8 शास्त्रीय नृत्य हैं, उड़ीसी, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, मणिपुरी, कथक आदि, हत्रिया। तो तब नाट्य शास्त्र में जब नृत्य की बात हुई तो नृत्य इस शब्द की बात हुई और इसको ज्यादा नाट्य को और सुंदर बनाने के लिए किस तरह से प्रयोग किया इसकी भरत मुनि ने बात की। तो तीन तीन टर्म्स है, नृत्य जो कि ताल और लय पे आश्रित होता है, नृत्य जिसमें कि कोई एक कहानी बताई जाती है जो भावाश्रय होता है, और एक है नाट्य। और दशरूपक में कहा है अवस्थानुकृतर नाट्यम, मतलब अवस्थाएं जो हैं, जो लोक में प्रचलित चीजें होती हैं उनका अनुकरण करना ही नाट्य है। तो ये तीन टर्म्स बहुत प्रचलित हैं और अब हम थोड़ा सा
इस पे जाएंगे कि नाट्यशास्त्र जो है, जब हम संस्कृत की और नृत्य नाट्य की बात करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि नाट्यशास्त्र की हम बात ना करें। तो नाट्यशास्त्र भारत का प्राचीनतम ग्रंथ है जो नाट्य पर है, उसके इट्स एन एनसाइक्लोपीडिया इनटू ड्रामा, मतलब उसमें सारी चीजें हैं। इट हैज गॉट थिएटर क्यों बना, कैसे बना, किसके लिए बना, इसके प्रमाण क्या क्या थे, इसका स्टेज कैसा होना चाहिए, कॉस्ट्यूम, आहार्य, वाचिक कैसा होना चाहिए, किस तरह का इसमें गाना प्रयुक्त होना चाहिए, और हर चीज जो आप सवाल पूछेंगे नाट्यशास्त्र में उसका जवाब आपको मिल जाएगा। तो ये बहुत ही एक बृहद शास्त्र है नाट्य के ऊपर। तो जब हम इसमें रिसर्च की बात करते हैं तो उससे पहले हमें ये देखना चाहिए कि जब हम डांस की बात कर रहे हैं तो डांस नाट्यशास्त्र में कहाँ आया या इसका उल्लेख कहाँ हुआ है पहले। तो इसके लिए एक छोटी सी कहानी है, वैसे आप सब साहित्य के शायद स्टूडेंट्स हैं, रिसर्च स्कॉलर्स हैं, आपको ये कहानी मालूम होगी, नाट्यशास्त्र के बारे में भी मालूम होगा, पर फिर भी मैं एक छोटी सी संक्षिप्त में ये कहानी फिर से सुनाना चाहूंगी सभी के लिए। तो एक बार की बात है, भरत मुनि अपने सभी शिष्यों के साथ बैठे थे और तप करने के पश्चात वो बैठे थे, और तब आत्रेय आदि मुनिगण आए और उनके पास आकर उन भरत मुनि से पूछा कि ये नाट्य वेद की रचना कैसे हुई। तब उन्होंने 5 प्रश्न उनसे पूछे कि ये रचना कैसे हुई, किन लोगों के लिए हुई, कितने अंग थे इसके, प्रमाण क्या था जिससे रचना हुई, और इसका प्रयोग कैसे होता है। तो तब भरत मुनि ने उन्हें ये कहानी सुनाना प्रारंभ की कि एक बार की बात है, स्वयंभू मन्वंतर जो है उसमें कृतयुग के समाप्त होने पर जब त्रेता युग शुरू हुआ तो सभी जो लोग थे वो ग्राम्य धर्म में प्रवृत्त हो गए, मतलब उनमें क्रोध, लोभ, मोह, माया जैसी प्रवृत्तियां आने लगी और बहुत हाहाकार हो गया सब जगह। तो फिर सब देवतागण, इंद्र आदि सब लोग परेशान होकर और सब ब्रह्मा जी के पास पहुंचे। जब वो ब्रह्मा जी के पास गए तो उन्होंने कहा कि ऐसा सब जगह ऐसी दशा हो गई है और हमें ऐसा कुछ आप दीजिए जो क्रीडनीय कम इच्छा, मतलब जो खेलने के लायक कोई चीज ऐसी दीजिए जिसको कि सभी लोग सुन सकें, उसको देख सकें, उसको एंजॉय कर सकें और उससे उनको कुछ मिले, शिक्षा भी मिले और उनका आचरण ठीक हो सके। तो ब्रह्मा जी ने भी ये सोचा कि ऐसे तो कुछ बनाना चाहिए, क्योंकि उस वक्त जो वैदिक नॉलेज थी वो शूद्रों के लिए या फॉर वेमेन इट वॉज नॉट अवेलेबल फॉर देम, तो दे हैड टू कम अप विद अ सॉल्यूशन जहां पे कि सब लोग ये समझ सके कि कैसे हम अपना आचरण ठीक कर सकते हैं। तो तब उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर वो ध्यान में बैठे और उन्होंने चारों वेदों का ध्यान किया। तो वेद तो ज्ञान रूप में थे, वो ब्रह्मा जी को ही न्यू ऑल ऑफ देम बाय हार्ट, एंड वो वेद उन्होंने एक एक करके, एक एक वेद से उन्होंने एक एक तत्व लिया। तो सबसे पहले उन्होंने ऋग्वेद से पाठ्य लिया, मतलब टेक्स्ट लिया, फिर अभिनय जो था वो अथर्व वेद से लिए, यजुर्वेद से उन्होंने अभिनय लिया, अथर्व वेद से रस लिया और सामवेद से गीत लिए, जो भी गीति प्रकार होते थे, चैंटिंग्स वगैरह होती थी, तो वो उन्होंने सामवेद से लिया। तो इस प्रकार नाट्य की रचना में जो तत्व महत्वपूर्ण थे वो उन्होंने एक एक वेदों से लेते गए। उसके बाद नाट्य प्रयोग की बात आई, क्योंकि नाट्य तो तैयार हो चुका था नाट्य वेद, पर अब इसका प्रयोग कौन करे। तो ब्रह्मा जी ने इंद्र से इसके प्रयोग के लिए कहा, पर इंद्र ने कहा कि सब जो देवतागण है वो तो इसमें असमर्थ होंगे, क्योंकि इस तरह का तपस्या जो नाट्य वेद को उसके प्रयोग में लगेगी वो तो हम कर नहीं सकते, सब भोग विलास में लिप्त हैं देवतागण, तो कौन करेगा इसका प्रयोग। तब ब्रह्मा ने फिर भरत मुनि को आदेश दिया कि वो अपने 100 पुत्रों या शिष्य भी बोलते हैं उन्हें, तो शिष्यों के साथ नाट्य वेद का प्रयोग करें। तो फिर भरत मुनि अपने शिष्यों के साथ नाट्य के प्रयोग में लग गए। जब प्रयोग पूरा हुआ तो उन्होंने उसमें वृत्तियां डाली, सात्वती, आर्यभटी और भारतीय वृत्ति जो थी वो डाली, ये स्टाइल्स थी ऑफ डूइंग अ थिएटर। तो उसमें कॉन्वर्सेशंस थी, उसमें फाइट्स थी, उसमें सीक्वेंसेस थे, मैजिकल सीक्वेंसेस थे, सब कुछ था, एंड इट वाज अ गुड प्ले। पर जब ब्रह्मा जी को वो दिखाने गए वो नाटक, तो उन्होंने कहा कि इसमें एक वृत्ति की कमी लग रही है जो है कैशी की वृत्ति, लास्य कम है। तो फिर भरत मुनि ने कहा कि मैंने देखी तो है कैशी की वृत्ति, जो मैंने शिव के नृत्य में देखी है,
पर उस कैशिकी वृत्ति को इस नाटक में लाने के लिए हमें कुछ सामग्रियों की जरूरत पड़ेगी जो आप हमें दीजिए। तो फिर ब्रह्मा जी ने उनसे पूछा क्या, तो उन्होंने बताया कि शंकर के नृत्य में जो वृत्ति देखी गई उसमें सुंदर नेपथ्य था, बहुत सुंदर सेट एंड एवरीथिंग, श्रृंगार रस से ओतप्रोत थी, तो और ये स्त्रियों के द्वारा की जा सकती है, पुरुषों के लिए थोड़ी मुश्किल है ये करना, तो इसके लिए फिर ब्रह्मा ने उन्हें 24 अप्सराएं प्रदान की। ये जो 24 अप्सराएं थी वो नृत्य में परिपूर्ण थी, परिणत थी, और नाट्य प्रयोग के लिए भरत मुनि को दे दी गई। इस प्रकार नाट्य में नृत्य का आविर्भाव हुआ। तो जैसे कि हम देखते हैं कि आज का जो नृत्य है जो अपने आप में एक कला के रूप में पॉपुलर है, उस वक्त नृत्य को एज एन एड यूज किया गया टू ब्रिंग मोर ब्यूटी इनटू अ प्ले। तो जब भरत मुनि ने नृत्य की बात की है, हम जैसे ही नाट्यशास्त्र की बात करते हैं तो जो पहली चीज हमारे दिमाग में आती है वो है तांडव लक्षण, करण, अंगहार, ये उन्होंने टर्म्स दी और इसके सारे लक्षण दिए कि इन्हें करना कैसे है, लेकिन कहाँ करना है, इनका यूज कहाँ कहाँ होगा प्ले में वो नहीं बताया। चारी विधान बताया और चारी विधान के बारे में ये भी बताया कि इनको बैटल सीन्स में यूज कर सकते हैं, युद्ध वगैरह के जब सीन होंगे तब यूज कर सकते हैं, और ऐसे करके उन्होंने नाटक को किस तरह से और अच्छा करना, पुष्ट करना नृत्य के माध्यम से, लास्य एलिमेंट उसमें लाने के माध्यम से, उस पर हम नाट्य शास्त्र में नृत्य का उतना पाठ है, और जो कि बहुत वृहद है, क्योंकि हम जब बात करते हैं एक बहुत बड़ा काम जो पद्मा सुब्रमण्यम जी ने किया है, रिस्पेक्टेड पद्मा सुब्रमण्यम मैम, जो कि उन्होंने पूरे करनास को डीकोड करके टेम्पल्स से स्कल्पचर्स देख देख के, एंड इट इज अ मैमथ टास्क ऑफ रियली डीकोडिंग दीज करनास, क्योंकि जिस तरह से भरत मुनि ने उनके सिर्फ उन्होंने लिखे हैं बट दे आर वेरी कोडिफाइड, उनको उस तरह से समझ के डिकोड करके, इतने सारे टेम्पल स्कल्पचर्स स्टडी करके, उन्होंने अभिनव भारती स्टडी करके और फिर वो करनास को डिकोड किया है, विच इज अ ह्यूज टास्क, और उससे एक पूरी नई स्टाइल बना ली है विच इज इनक्रेडिबल। तो वो हुआ, पर बाकी जो अभी जो रूप है नृत्य का वो उस वक्त नहीं था। तो बाद में आई थिंक जब भरत मुनि के समय के बाद और परवर्ती जो आचार्य, उनके बाद के आचार्य आए, उन्होंने सोचा कि नृत्य संगीत ये अपने आप में इतनी बड़ी कलाएं हैं कि इनको भी इनके ऊपर बेस्ड और हमें कुछ लिखना चाहिए। तो उसके बाद जो आज हम देखते हैं, अगर आप में से लोग क्लासिकल डांस करते हैं तो आपको पता होगा कि अभिनय दर्पण जैसे नंदिकेश्वर ने लिखी और भरत तारणव लिखी, संगीत रत्नाकर एक बहुत पॉपुलर ग्रंथ है जिसमें नृत्य के बारे में भी एक अध्याय है, जय सेनापति की नृत्य रत्नावली है। तो ऐसे नृत्य को एक इंडिपेंडेंट कला के रूप में स्थापित किया गया बाद में, और नृत्य को उस समय मंगल कार्यों में विवाह जन्म के समय किया जाता था, और बाद में उसका एक मतलब उसको मंदिरों में किया जाने लगा, तो वो उसका एक मुख्य परिवेश बन गया नृत्यों का। उसके बाद की तो खैर देवदासी आई और पोस्ट इंडिपेंडेंस कॉलोनियल, और अब जो प्रेसिडियम स्टेज पे डांस होता है वो सभी को पता है। तो ये कुछ एक हिस्ट्री थी ऑफ हाउ भरत एनविजन्ड डांस। एंड देन पूर्व रंग की एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो हमारे इसमें आती है, और पूर्व रंग में भी डांस था क्योंकि उसमें भी चारियों की बात आई है, महाचारी की बात आई है, और पूर्व रंग एक बड़ी अनोखी हमारी भारतीय रंगमंच की प्रथा रही है। क्योंकि मुझे एक्चुअली पता नहीं है कि आप में से कितने लोग साहित्य के हैं और नाट्य शास्त्र के बारे में जानते हैं, यदि आप लोग थोड़ा इंटरैक्ट करेंगे तो अच्छा रहेगा, हम और बात कर पाएंगे। एनीवे, तो पूर्व रंग जो है उसकी एक प्रथा बड़ी अद्भुत है। इसकी स्टोरी भी आपको यदि नाट्यशास्त्र का पहला अध्याय पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा कि पूर्व रंग क्यों शुरू हुआ, कैसे हम जो भी हमारा रंगमंच होता है उसको पवित्र करते हैं और फिर उसके बाद उसमें कोई विघ्न ना आए, निर्विघ्नता से पूरा नाटक हो जाए, इस वजह से पूर्व रंग किया जाता है। 19 इसके अंग हैं, उनमें से 10 करीब नेपथ्य में होते हैं, मतलब बैक स्टेज, एंड कुछ और स्टेज पर होते हैं। तो इस तरह से जब हम संस्कृत की बात करते हैं, संस्कृत ड्रामा की बात करते हैं, नृत्य की बात करते हैं, तो मुझे सबसे पहले ध्यान आया कुड़ी अट्टम के बारे में, जो कि केरला का थिएटर ट्रेडिशन है।
अब कुड़ी आटम जो है उसको वो इंटेंजिबल हेरिटेज भी है और उसको बहुत पुराना भारत का संस्कृत नाट्य परंपरा कही जाती है और उसमें इट्स अ ब्यूटिफुल डांस फॉर्म जिसमें बहुत एलैबोरेशन है हर चीज का। और अगर प्योर संस्कृत थिएटर किसी को कहेंगे तो आई थिंक कि उसे हम सबसे ऊपर रख सकते हैं बिकॉज इट्स अ ब्यूटिफुल आर्ट फॉर्म जहाँ पे पूरे टेक्स्ट को इतना एलैबोरेट किया जाता है और उसमें इतनी टेक्निक है। देयर इज सो मच ड्रामा इन द ट्रेडिशन, उनकी कॉस्ट्यूम्स, उनका मेकअप, उनका पूरा जो एक चाक्षुष यज्ञ कहते हैं उसको, कि वो इतना आंखों से ही पूरा थिएटर हो जाता है। सो इट्स अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल थिएटर ट्रेडिशन और उससे मुझे लगा कि हाउ दैट थिएटर ट्रेडिशन, संस्कृत थिएटर ट्रेडिशन हैज अफेक्टेड द अदर फॉर्म्स ऑफ द सेम रीजन। जैसे कि जब हम कुड़ी आट्टम की बात करते हैं, इट्स अ प्योर प्योर थिएटर स्टाइल। जब हम वहां से उसी से निकला हुआ केरला का ही एक डांस फॉर्म जो कि कथकली है, जो कि एक डांस ड्रामा फॉर्म है, इट इट ब्रिजेस बोथ द थिंग्स, मतलब थिएटर और डांस को ब्रिज करता है कथकली, विच इज लाइक लाइज इन बिटवीन। तो कथकली जो है दैट ऑल्सो ड्रॉज अ लॉट फ्रॉम कुड़ी आट्टम। इसको आप इस तरह से देख पाएंगे कि जिस तरह से उनकी स्टोरी टेलिंग का ट्रेडिशन है और हैंड जेस्चर्स का यूज है, आई थिंक इट्स इनक्रेडिबल। एंड जिन लोगों ने नहीं अगर स्टडी किया है कभी कुड़ी आट्टम या कथकली, यू मस्ट स्टडी द फॉर्म, क्योंकि आपको समझ में आएगा कि इन इट्स एसेंस जो हमारी नाट्य परंपरा थी उसको किस हद तक लोगों ने, मतलब किस सुंदरता के साथ में उसको एस्टैब्लिश किया है। अ वेरी स्मॉल एग्जाम्पल दैट आई वुड लाइक टू गिव, कि हम जैसे कुड़ी आट्टम या कथकली में जो हैंड जेस्टर्स यूज होते हैं, आई एम वेरी फैसिनेटेड बाय दोज हैंड जेस्टर्स बिकॉज दे आर अ लैंग्वेज इन इटसेल्फ। तो थैंक यू सौरभ जी, आई थिंक अगर आप लोग कोई वीडियो ऑन कर सकते हैं तो आप लोग कर लीजिए, इट विल बी बेटर फॉर माई इंटरेक्शन ऑल्सो। एंड प्लीज फील फ्री टू आस्क क्वेश्चंस, और अगर आपको कुछ ऐड करना है तो प्लीज ऐड। सो कथकली का जो ट्रेडिशन की मैं बात कर रही थी, सो जब हम देखते हैं कि कैसे हैंड जेस्चर्स का यूज हुआ है, तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं एक्चुअली डेमोन्स्ट्रेट करके देना चाहूंगी, कि जब हम सूर्य दिखाते हैं कथकली में, तो कथकली के जो हैंड जेस्टर्स है वो हस्तलक्षण दीपिका से लिए गए हैं, उनकी अपनी एक मैनुअल है जिसमें से लिए गए हैं। सो दिस इज देयर पताका हस्त। जब वो सूर्य दिखाते हैं तो जैसे हम संस्कृत में बात करते हैं कि कोई भी चीज जो है उसका एक गुण है, जैसे गोत्व की बात करते हैं या वृक्षत्व की, मनुष्यत्व की, तो ये जो त्व वाला जो तत्व है उसमें, उसको कैसे उन्होंने ड्रामा में या डांस में लिया है। तो जब वो सूर्य की बात करते हैं, तो जब हम बाकी डांस स्टाइल्स में सूर्य दिखाते हैं तो हम एक हैंड जेस्चर दिखा देंगे एंड वील डू सम एक्सप्रेशन, बट जिस तरह से उन्होंने सूर्य की गति को और उसकी क्वालिटी को अपने हैंड जेस्चर्स में लाया है, दैट इज अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल एग्जाम्पल ऑफ हाउ इन डेप्थ द स्टडी हैज बिन ऑफ कुड़ी आट्टम एंड कथकली एंड ऑल दीज साउथ इंडियन फॉर्म्स फॉर दैट मैटर, बिकॉज दे आर वेरी ओल्ड एंड दे हैव बीन पास्ड ऑन फ्रॉम जनरेशंस एंड जनरेशंस, और सब लोगों ने अपने इनपुट्स उसमें डेफिनेटली दिए होंगे एंड इट हैज बिकम सच अ नाइस बुके ऑफ ऑफरिंग फ्रॉम द साउथ। सो मैं सूरज का एग्जाम्पल दे रही थी। सो व्हेन दे शो द सन, इट्स लाइक वो पहले आई एम जस्ट डेमोन्स्ट्रेटिंग एंड देन मैं करके दिखाऊंगी, मतलब बता रही हूँ पहले। सो सूर्य जब दिखाते हैं तो वो सूर्य उगना शुरू होता है, इट रीचेस द टॉप when it is the hottest and then धीरे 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 वो subside कर जाता है and वो set हो जाता है। So I just want to show you. Yeah, am I visible to everybody? Yes, ma'am. Yeah. Okay, okay. So yeah. Yes, ma'am. Okay. So this is the whole movement. सो उसकी सूरज के ऊपर जाने की राइट फ्रॉम द मोमेंट इट राइजेज एंड देन जो टॉप पे रहता है 12 नून का जो
सन है दैट इज विथ हाई इंटेंसिटी, सो जो आंखों का एक मूवमेंट होता है वो जिस तरह से उसकी इंटेंसिटी दिखाते, तो इट्स द होल जर्नी ऑफ दैट सूर्य फ्रॉम राइजिंग टू सेटिंग. तो इस तरह से बहुत सारे मूवमेंट्स है जो कि उनकी क्वालिटी के, थैंक यू चंद्रमा, जो कि उनकी क्वालिटी के हिसाब से. तो व्हेन आई वाज डूइंग अ वर्कशॉप, कुड़ियाट्टम की वर्कशॉप, एंड वी वर शोइंग, वी वर डूइंग अ पीस वेयर पे जहां पे हमको सिर्फ एक पेड़ दिखाना था, एंड जस्ट टू शो दैट ट्री, इट वाज अ कुड़ियाट्टम वर्कशॉप, जस्ट टू शो दैट ट्री वी, व्हाट वी वर डूइंग इज, अगर हम ओडिसी या किसी और फॉर्म में एक पेड़ दिखाते तो हम ज्यादा से ज्यादा ये दिखा देंगे, या वी विल शो अ ट्री लाइक दिस इन ओडिसी और लाइक दिस, और वी विल शो अ क्रीपर लाइक दिस. बट जब हमने कुड़ियाट्टम में वो ट्री दिखाया, इट वाज अ 5 मिनट लॉन्ग पीस, और हमने पहले सिर्फ उसकी गर्थ दिखाई, सो वी वर गोइंग फ्रॉम दिस साइड की ये इधर से भी इतना बड़ा है, एंड दिस इज सच अ ह्यूज ह्यूज ट्री एंड इट्स स्ट्रेंथ. उसके बाद उसकी ब्रांचेस दिखाई, तो वो जो ब्रांचेस उसकी थी all sides, and then उसमें दिखाए उसके पल्लव जो उसके नए पत्ते आए हुए थे, so उसको दिखाने के लिए I think the gesture we used was this, उसके पल्लव दिखाए, और ये पल्लव थे I think, पल्लव दिखाए, फिर उसके फ्रूट जो बेयर करता है वो दिखाए, फिर उसके बाद फ्लावर्स जो बेयर करता है वो दिखाए. सो इट वॉज लाइक अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस फॉर अस, क्योंकि किसी चीज को इतना इनडेप्थ समझना कि यदि आपको एक पेड़ भी दिखाना है तो उसका वृक्षत्व समझना पड़ेगा, कि उसकी अगर ट्रंक है तो उसकी क्या क्वालिटी है, उसके अगर सॉफ्ट पत्ते हैं उनकी क्या क्वालिटी है, यदि उसमें फल आ रहे हैं तो उनको कैसे दिखाना है. सो दिस इनडेप्थ स्टडी, और मुझे लगता है कि वो बहुत ज्यादा लैंग्वेज भी अफेक्ट करती है, क्योंकि जब हम संस्कृत टेक्स्ट देखते हैं तो एक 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 डिस्क्रिप्शन जो रहता है, हर एक कुछ भी चीज वो लोग दिखा रहे हो, एक एक डिस्क्रिप्शन इतना डिटेल्ड रहता है कि द लैंग्वेज इटसेल्फ लेंड्स टू द आर्ट ऑफ डांस एंड द आर्ट ऑफ ड्रामा, कि आप उसको उतने ही डिटेल में दिखाना चाहेंगे. सो इन दैट वे मुझे बहुत फैसिनेट वो चीज करती है. इवन द कॉस्ट्यूम्स एंड एवरीथिंग, इट इज सो इंटर रिलेटेड. मैंने कहीं एक बार सुना था कि जो कॉस्ट्यूम्स में प्रेडोमिनेंटली कलर्स रहते हैं ऑफ रेड वाइट एंड ब्लैक, तो वो जो तीन गुण हैं सत्व रजस और तमस, वो तीन गुणों से इंस्पायर्ड कलर्स हैं और उससे वो कॉस्ट्यूम्स है. अब इसका टेक्स्ट या रेफरेंस मुझे याद नहीं है, बट आई थिंक आई हर्ड इट इन सम इंटरव्यू एंड इट स्टक. तो मुझे लगता है कि कितना ज्यादा साहित्य से, फिलोसॉफी से, स्पिरिचुअलिटी से ये चीजें सब इतनी जुड़ी हुई हैं योग फिलोसॉफी से, कि इनको अलग कर पाना या ऐसे बता पाना कि ये इस डिसिप्लिन का, ये इस डिसिप्लिन का है, ये बड़ा एक मुश्किल चीज है. उसके बाद हाँ, और दूसरी बात जो मैं कह रही थी कि कैसे हम संस्कृत थिएटर लेंड्स टू डांसिंग, तो जब हम कथकली देखते हैं, कथकली इज ऑल्सो अ डांस ड्रामा फॉर्म, तो कथकली में स्टोरी टेलिंग का भी पूरा एक सिस्टम है, क्योंकि उनके जो हैंड जेस्टर्स का सिस्टम है वो बहुत डिटेल्ड है, सो दे आर एबल टू टेल द स्टोरी. अ वेरी फैसिनेटिंग थिंग अबाउट कथकली इज कि कथकली के जो आर्टिस्ट्स हैं, जो साथ में सिंगर्स रहते हैं, वो लोग कभी भी स्क्रिप्ट नहीं फॉलो करते. सो व्हाट दे डू इज कि जैसे उनको याद रहेगा कि ये हमारा टेक्स्ट है, दिस एक्टर इज डूइंग दिस सीन, ये इनके मूवमेंट्स है, तो हाउ दे आर डूइंग द मूवमेंट्स वो देखते रहेंगे पीछे से, एंड टिल द एक्टर इज इम्प्रोवाइजिंग एंड डूइंग देयर बिट, वो पीछे से वो लाइन गाते रहेंगे. व्हेन दे रियलाइज कि हाँ अब ये एक्ट खत्म हो रहा है, तो दे विल ऑल्सो चेंज देयर लाइन एंड डू, विच इज अ वंडरफुल थिंग, क्योंकि इट गिव्स अ लॉट ऑफ स्कोप फॉर इम्प्रोवाइजेशन टू द आर्टिस्ट. तो दैट आई फेल्ट वॉज अ वंडरफुल थिंग. तो थिएटर से जो डांस की बात मैंने की, तो कथकली में भी स्टोरी टेलिंग उसी तरह से है जैसे कुड़ियाट्टम में. कुड़ियाट्टम इज मच मोर एलैबोरेट. अगर कोई चीज कुड़ियाट्टम में दिखाई जाती है, और वो शायद 9 दिन तक सेम चीज भी दिखा सकते हैं, या वो घंटों तक चलता रहता है. कथकली इज कंसाइज देन दैट, ऑल्दो कथकली इन इटसेल्फ इज क्वाइट एलैबोरेट. पर जैसे जैसे ड्रामा से डांस की तरफ आया, तो उन्होंने उसमें बीच बीच में, सो एवरी सेंटेंस व्हेन अगर कोई टेक्स्ट वो लोग लेते हैं, तो जैसे जैसे एक सेंटेंस एंड होता है, उसके बीच में वो एक कलासम करके डांस पीस डालते हैं. तो जब वो डांस पीस आता है, तो यू अंडरस्टैंड दैट वन लाइन हैज एंडेड. और जब एक कैरेक्टर के डायलॉग खत्म होते हैं, तो इरट्टी करके एक चीज होती है, वो उसे डालेंगे, और उससे हमें समझ में आता है कि उस कैरेक्टर के डायलॉग एंड होके अब इट इज गोइंग ऑन टू द नेक्स्ट कैरेक्टर.
So I think it's a very interesting mix of storytelling and dance mixed together and beautifully. और हर बार presentation के शुरुआत में एक छोटा सा dance भी होता है उसमें. अभी मुझे नाम नहीं याद आ रहा, but yeah, so that's a very मतलब important interesting study है अगर कोई करना चाहे of art forms in Kerala and how they have developed because they are one of the oldest. इसलिए उसके बाद एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक ऑफ रिसर्च कैन बी कि कैसे ये पूरे नाट्यधर्मी प्रथाएं हैं, मतलब क्लासिकल डांसेस जो हैं मुख्यतः नाट्यधर्मी रहे हैं, बट अब विथ चेंजिंग टाइम्स एंड विथ चेंजिंग स्टेजेस, अब हमारा डांस मंदिरों में नहीं रह गया है, अब हमारा डांस ज़्यादा स्टेजेस पे होने लगा है, इट हैज़ बिकम फॉर अ ब्रॉडर ऑडियंस. एंड मुझे लगता है कि परफॉर्मिंग आर्ट्स की जो बात है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू टेक द ऑडियंस इनटू अकाउंट, क्योंकि हम जो भी परफॉर्म कर रहे हैं वी आर डूइंग इट फॉर द ऑडियंस, एंड इफ द ऑडियंस डज नॉट अंडरस्टैंड व्हाट वी आर डूइंग, आई मीन इट विल नॉट गिव अस टू मच जॉय, राइट? सो मुझे लगता है कि जैसे हम जो हस्तर्स यूज कर रहे हैं, क्या उनमें क्या लोकधर्मिता आई है विथ टाइम, क्या भरत ने जो हस्तर्स बताए थे वो अभी तक रेलेवेंट हैं, या अब वो भी रेलेवेंट है और उनके साथ और भी चीजें ऐड हो गई हैं. हम अपने ही मतलब वी सी इन आर एवरीडे लाइव्स आजकल कितने सम हैंड जेस्टर्स दैट हैव बिकम सो कॉमन, नो मतलब वो डांस के नहीं है बट वैसे ही हम लोग इंस्टाग्राम या इधर उधर देख रहे होते हैं, एक यो का साइन है सो एवरीबडी नोज दिस जेस्टर, डांस का नहीं है बट अभी के टाइम का है, या दिस सम कोरियन जेस्टर जो बहुत फेमस हो गया है, बट लाइक दैट अब के टाइम में ऐसे क्या जेस्टर्स हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं, क्या कोई नए हस्त बना सकते हैं जिससे कि लोगों के साथ हमारा कनेक्शन ज्यादा बढ़ पाए, क्या एडिशंस इसमें हो सकते हैं, पहले क्या हस्तर्स थे, उनके क्या कारण रहे हैं. सो दैट इज समथिंग दैट इंटरेस्ट्स मी अ लॉट आल्सो. एक मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो देखी थी डॉक्टर पद्मा सुब्रमण्यम जी की, जिसमें वो आई थिंक इट वॉज सम मेडिकल कॉन्क्लेव या क्या था, आई डोंट नो कि क्या ओकेजन था, बट शी वॉज इनएक्टिंग अ सर्जरी and doing like Bharatanatyam and enacting a surgery, and it was so, I mean it was genius and it was hilarious at the same time because unhone usme humor bhi dal diya, and she showed a full surgery jisme wo doctor cut kar raha hai, fir kuch part nikal raha hai, fir wapas stitch kar raha hai, then wo patient se keh bhi raha hai ki it's okay, nothing will happen, and it was hilarious kyunki wo abhi ke samay ke unhone jis tarah se usko adapt kiya कि उन्होंने अपने ही पुराने हैंड जेस्टर्स यूज करके, वही भरत के समय के हैंड जेस्टर्स यूज करके उन्होंने अभी के समय की सर्जरी दिखा दी, विच वॉज सो इनक्रेडिबल, क्योंकि इससे हमको ये समझ में आता है कि ये जो शास्त्र हैं जो इतने समय पहले लिखे हुए थे, दे आर सो रेलेवेंट इवन नाउ एज दे वर देन. सो दैट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग. अनदर इंटरेस्टिंग थिंग वॉज कि एक बार मैं बॉम्बे में NCPA का एक NCPA में कला क्षेत्र का, आई थिंक इट वॉज द 75th ईयर ऑफ कलाक्षेत्र. कलाक्षेत्र इज अ ब्यूटिफुल भरतनाट्यम अकेडमी स्कूल इन चेन्नई, बहुत बहुत पुराना एंड वन ऑफ द मोस्ट रेप्यूटेड स्कूल्स इन द वर्ल्ड. तो कलाक्षेत्र का 75th आई थिंक ईयर था, एंड देवर सेइंग कि हम बच्चे थे सारे, इट वॉज अ लेग डेम, एंड जो आर्टिस्ट आए हुए थे उनसे बच्चे पूछ रहे थे कि इसका क्या हस्त है, उसका क्या हस्त है, एंड देन वन ऑफ द किड्स आस्क्ड कि अच्छा एक डॉग का क्या हस्त हो सकता है. नाउ इन आर माइथोलॉजी या हम कोई डांस प्रेजेंटेशन जब करते हैं, आई डोंट थिंक वी यूज अ डॉग जेस्चर एनी वे, वो ना हमारे कभी टेक्स्ट में आया ना. तो पर उस वक्त वो जो डांसर थे उन्होंने इतना इंटरेस्टिंग हस्त बनाया, ही जस्ट शोड दिस एंड देन ही मेड अ टेल एंड देन ही वाज डूइंग दिस. सो इट वाज सच एन इंटरेस्टिंग थिंग टू सी कि कैसे इनोवेशन हो सकता है, एंड दैट सूट्स योर टाइम एंड पीपल अंडरस्टैंड दैट इनोवेशन, एंड इट मेक्स वो ऑडियंस को और अट्रैक्ट करता है आपकी आर्ट की तरफ. सो आई थिंक बहुत सारा काम हस्ताभिनय पे हो सकता है, जहाँ पे कि आप देख सकते हैं कि उस समय के क्या हस्त थे, उनके क्या यूसेजेस थे, क्यों वो यूसेजेस थे, और वो यूसेजेस अब कैसे चेंज हो गए हैं, एंड हाउ कैन वी वर्क टूवर्ड्स मेकिंग न्यू हैंड जेस्चर्स और परहैप्स थिंकिंग ऑफ न्यू यूसेजेस फॉर द सेम हैंड जेस्चर्स. सो आई थिंक दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग.
फिर कई बार ये होता है कि रीजनल डिफरेंसेस होते हैं. सो कोई एक हैंड जेस्चर जो केरला में या महाराष्ट्र में अलग तरीके से यूज होगा, उसका मीनिंग शायद पंजाब या बंगाल में बिल्कुल अलग हो जाएगा. और आप उसको, तो ये जो लोकधर्मिता आती है डांस में, वो भी आई थिंक काफी इंटरेस्टिंग है. एक जब हम साहित्य की बात करते हैं, तो हम सभी को पता है कि साहित्य में एक और हाँ साथ ही केरला के जो डांस फॉर्म्स है उसमें एक तो कुड़ियाट्टम हो गया, एक कथकली हो गया, और तीसरा जो प्योर डांस फॉर्म है वो है मोहिनी अट्टम. बट आप उसमें भी इतना थिएट्रिकल एलिमेंट देख सकते हैं, और शायद सब आर्टिस्ट नहीं भी कर रहे हैं, बट अ फ्यू आर्टिस्ट दैट आई फॉलो दे आर डूइंग ब्रिलियंट वर्क कंबाइनिंग मतलब कथकली भी उसमें, भरतनाट्यम का भी, एंड वो अमेलगमेशन है बहुत सारे फॉर्म्स का, बट इट गिव्स अ ब्यूटिफुल थिएट्रिकल फील टू द डांस फॉर्म. तो वो भी जर्नी देखना इज वेरी इंटरेस्टिंग. आप लोगों में से कितने लोग डांस करते हैं, या डांस आपने देखा है या नहीं देखा है, इफ समबडी कैन टेल मी, क्या आप लोगों ने फॉलो किए हैं क्लासिकल डांसेस, सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट रिसर्च इन क्लासिकल डांसेस और डांस फॉर दैट मैटर, तो आप लोगों में से किसी ने देखे हैं? व्हाट इज दिस ओपन क्यू? अच्छा नहीं, हाँ ओके बोल सकते हैं. दर्शना इज एन ओडिसी डांसर, ओके गुड टू नो. एंड अ फ्यू मोर रेज्ड हैंड्स. डू यू वांट टू आस्क क्वेश्चंस? प्लीज फील फ्री टू आस्क क्वेश्चंस एज वेल. सुपर्णा, सुष्मिता, ओके. हेलो. हेलो जी. हाँ मैं चंद्रकांत मानन, मैं उड़ीसा से हूँ. नमस्ते. मैं ड्रामा में पीएचडी कर रहा हूँ, इधर कॉन्ट्रैक्चुअल में हूँ एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर. तो आप जो ओरिजिन ऑफ ड्रामा अकॉर्डिंग टू नाट्य शास्त्र का जो पहला चैप्टर बोले, उसका जो उद्देश्य था, जो ओरिजिन क्यों हुआ था कला एवं कलाकार का, उसके बारे में मैं थोड़ा बोल सकता हूँ क्या? थोड़ा सा. हाँ बिल्कुल, सब प्लीज प्लीज, इट वुड बी नाइस टू हियर. जी बिल्कुल बिल्कुल. आप तो जो प्रोसेस बताए वो सबको पता है, सब पढ़े भी होंगे. मैं जितना महसूस किया हूँ कि इसका जो उद्देश्य था कला एवं कलाकार का, आर्ट एंड आर्टिस्ट का, तो उस समय जो माहौल था कि जब शुरुआत हुई कि जैसे कि सत्ययुग का शेष एवं त्रेता युग का जो शुरुआत हुआ, और जो जम्बूद्वीप शायद उसमें मेंशन हुआ होगा. जी, तो जी, यहाँ जो है ना, तो जी. जो झगड़ा जैसे कि हीन कर्म लिखा हुआ है कि जैसे कि अभी हम रिलेट कर सकते हैं कंटेम्पोरारी सोसाइटी को, अभी भी उसी चीज चल रहा है ना. मैं जब क्लास में कहता हूँ कि हम तो ओनली एंटरटेनमेंट के लिए इसका शुरुआत नहीं हुआ था, बिल्कुल, लेकिन लोग समझते हैं कि इसका बस मनोरंजन के अंदर ही रख देते हैं डांस या ऑल परफॉर्मिंग आर्ट को, लेकिन इसका जो उद्देश्य था समाज का जो विश्रृंखला जो हुआ था, इनडिसिप्लिन जो क्रिएट हुआ था, उसको डिसिप्लिन करने के लिए इसको ओरिजिन हुआ था. और जो देवगण है वो गए थे, जैसे कि सृष्टि करता है, हम जैसे हम रिलेट करते हैं कि जैसे कोई बच्चा का गलती होता था, उसके माँ बाप को जाके हम कहते हैं कि भैया देख लो तुम्हारा बच्चा ऐसा हो रहा है, तो ऐसे ही हम समझते हैं कि जो सृष्टिकर्ता ब्रह्मा है वो हमको सबको जो पृथ्वी को जो क्रिएट किए हैं, तो इसलिए इंद्रदेव ने और सब देवगणों ने उनके पास गए, बोले कि आप तो सृष्टि किए हैं, वहाँ का जो प्रॉब्लम हो रहा है उनके उसी सोल्यूशन कुछ निकाले. तो वो भी जो चारों वेदों से पाठ्य संगीत अभिनय एंड रस को कलेक्शन करके जो पंचम वेद क्रिएट हुआ, और जो भी क्रीडनीय था, प्ले था, और उसका जो प्रोसेस था, लेकिन बस उसमें मैं वही कहना चाहता था कि उसका उद्देश्य ये था कि समाज में जब जब विश्रृंखला
होता है तो उसी समय परफॉर्मिंग आर्ट थिएटर डांस ड्रामा का यूज होता है और उसी चीज को नाट्य शास्त्र का भी उद्देश्य था। बिल्कुल बिल्कुल सही है। और ये जो हमारे सारे ही आर्ट फॉर्म्स है, मतलब अगर आपकी बात की जाए तो इन सबको हम सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए नहीं ही कहते, ये नॉलेज प्रैक्टिसेस हैं जिससे हमको एक्चुअली ज्ञान प्रवाह है इसमें। जी जी जी, जब भी हम लोग जहाँ भी रहते हैं, हम कलाकार तो हैं, वो भरत मुनि के संतान कहते हैं, तो जी जी, जहाँ जी भी रहते हैं पहले मनोरंजन से ज्यादा इसका इम्पोर्टेंस क्या है सोसाइटी के लिए और इसका उद्देश्य क्या है, थोड़ा जानकारी होता तो बहुत जी अच्छा जी, होता। आप सबको तो धन्यवाद। थैंक यू थैंक यू जी। एक प्रश्न किसी ने पूछा था, एक मिनट जी। कालिदास ड्रामा में जो डांस देखा जाता है वो क्लासिकल है या सेमी क्लासिकल है? आई थिंक उस वक्त में जो डांस क्लासिकल तो शास्त्र पे बेस्ड है, और उस वक्त जो डांस किए जाते थे वो क्लासिकल ही होते होंगे ऐसा मेरा अंदाजा है, क्योंकि फोक फॉर्म्स तो बाद में आए, और किस परिपेक्ष में हुआ वो उस पर भी डिपेंड करता है, बट आई थिंक ये शास्त्र के हिसाब से ही जो नृत्य हुए वो मतलब शास्त्रीय ही थे। सो दैट एक और चीज जो आगे मैं बात करना चाह रही थी कि जब हम साहित्य कोई भी लेते हैं डांस के लिए, और शास्त्रीय नृत्य जितने भी है हमारे, उसका मुख्य साहित्य हमेशा संस्कृत में ही रहता है, और ये जो साहित्य हम सिलेक्ट करते हैं किसी भी डांस के लिए, तो वो एक उसकी रिक्वायरमेंट है कि वो गेय होना चाहिए, दूसरा कि उसमें बहुत सारे ऐसी तत्व होने चाहिए जो कि डांस में दिखाए जा सके और जिनको अच्छे से पहुंचाया जा सके ऑडियंस तक। क्लिष्ट भी कुछ विषय रहते हैं जिनको प्रेजेंट करते हैं, पर फिर उनमें अपना डांसर पे डिपेंड करता है कि वो कैसे उसको दिखाना चाहता है। तो इसमें मुझे एक जो टेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट लगता है वो है गीत गोविंद, क्योंकि ये अक्रॉस आर्ट फॉर्म्स इतना ज्यादा सबने किया है और अभी भी सब उसमें काम कर रहे हैं, ऑनगोइंग है, उसमें रिसर्च भी चालू है, एंड पीपल आर फैसिनेटेड विद दैट टेक्स्ट। और गीत गोविंद का ही एक अष्टपदी है जो मेरी भी बहुत फेवरेट है, जो प्रिय चारुशीले, आई थिंक आप लोगों को पता ही होगी वो अष्टपदी। तो प्रिय चारुशीले में एक लाइन है, त्वमसि मम भूषणम, त्वमसि मम जीवनम, त्वमसि मम भवजलधि रत्नम। और मैं बस ये शेयर करना चाह रही थी, इट वॉज मोर ऑफ अ शेयरिंग, कि ओडिसी अभी ओडिसी डांसर्स भी यहाँ पे, और ओडिसी के जो दृष्टा हैं गुरु केलुचरण महापात्र जी, उन्होंने बहुत सुंदर अष्टपदियों को रूप दिया है नृत्य में, मतलब मैं बता नहीं सकती। और भी जो डांस फॉर्म्स के लोग हैं वो गुरु जी से प्रेरणा लेते हैं अपने डांस के लिए, एंड ब्यूटिफुली ही हैज डिपिक्टेड राधा इन हिज अष्टपदीज, और मतलब देख के आप भूल जाएंगे एक पल के लिए कि कौन डांस कर रहा है और आपके सामने सिर्फ राधा रहेगी और कोई नहीं। तो ये जो पर्टिकुलर अष्टपदी है प्रिय चारुशीले, इसमें जो राधा कृष्ण जो है वो राधा को मना रहे हैं, एंड ही वॉन्ट्स हर टू कम टू हिम, एंड उसमें एक लाइन है, त्वमसि मम भूषणम, त्वमसि मम जीवनम। अब लाइन में तो सिर्फ इतना कह दिया है कि तुम मेरा आभूषण हो और तुम मेरा जीवन हो, पर गुरुजी ने इस लाइन को किस तरह से इलैबोरेट किया है, विच वॉज वेरी ब्यूटिफुल, कि उन्होंने एक बार दिखाया कि यदि तुम फूल हो तो आई एम दैट बी, मैं भवरा हूं, यदि तुम वृक्ष हो तो मैं उसके ऊपर बेल हूं, आलंबन है मेरा वृक्ष पर, मैं डिपेंडेंट हूं। और एक और जो हम लोग भी एक वेरिएशन जो करते हैं, जिसमें आई थिंक इट वाज माय गुरु हु सजेस्टेड कि एक और वेरिएशन इसमें हो सकता है कि जैसे तुम जल हो तो मैं उसमें, आई एम द फिश इन द वॉटर एंड यू आर माई लाइफ। सो किस तरह से एक ही लाइन को टेक्स्ट में कैसे दिखाया गया और उसका इंटरप्रिटेशन डांस में कैसे हुआ, आई थिंक ये भी भाषा की वजह से हुआ है, क्योंकि संस्कृत में भी जब हम कोई श्लोक पढ़ते हैं तो उसमें कितने सारे एग्जाम्पल्स आपको उस श्लोक में ही मिल जाएंगे। इसी अष्टपदी में लाइन आती है कि स्फुर दधर सी दवे तव वदन चंद्रमा रोचयतु लोचन चकोरम, मतलब तुम्हारा जो मुख चंद्र है उसमें मेरे जो
चकोर रूपी नयन है वो उस तक उसको देख रहे हैं, वो उससे मुग्ध हैं, उसकी तरफ जाना चाहते हैं. सो द लैंग्वेज इटसेल्फ लेंड्स सो ब्यूटिफुली टू द डांस ऑल्सो कि वो उसे बहुत सुंदर कर देता है. तो या सो आई थिंक मुझे नहीं पता कि कितना संशोधन के लिए आपको इसमें टॉपिक मिला, बट मेरा उद्देश्य भी ये था. एंड आई स्पीक फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ परफॉर्मर मोर देन आई स्पीक फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ स्कॉलर, क्योंकि मैं भी ज्यादातर एक मतलब अभी तक परफॉर्मिंग आर्टिस्ट रही हूँ. एंड माई foray into teaching has been very recent. तो मुझे लगता है मैं ज्यादा आज बात करना चाह रही थी कि क्या सुंदरता है क्लासिकल डांस की और भाषा संस्कृत उसमें कैसे लेंड करती है एंड हाउ ब्यूटिफुली थिंग्स वर्क आउट अगर आपको अपने डांस के लिए एक अच्छा टेक्स्ट मिल जाए और कैसे वो उसको उसकी सुंदरता बढ़ा देता है. जी सुपर्णा जी, यू वॉन्टेड टू आस्क समथिंग. सुपर्णा जी आपने हाथ, यू रेज्ड योर हैंड. नो मैम, आई एम सैटिस्फाइड. ओके. सो अगर किसी को और कुछ बात करनी है, पूछना है, सो वी आर ओपन फॉर अ Q&A सेशन नाउ. हेलो. हाँ जी मैम, सुन रही हैं आप? जी, आ रहा है, सुनाई आ रहा है. मैम, जो साहित्य को आपने इस प्रकार से जो इसकी जो व्याख्या आपने करी बड़ी रुचिकर तरीके से, एक भावनात्मक रूप से, है ना, तो क्या हम इसको जैसे हम कुछ भी ग्रंथ पढ़ते हैं जो साहित्य का, जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम हो गया, मेघदूतम हो गया, है ना, तो उसको इस प्रकार से जैसे हम लोग एग्जाम की परिप्रेक्ष्य से पढ़ते हैं तो उस प्रकार का टेस्ट बन नहीं पाता है ना. बिल्कुल. इस प्रकार से आपको सुन के ऐसा अच्छा लगा कि हम लोग अगर अपनी इस ग्रंथ को इस प्रकार तरीके से ऐसे पढ़े और समझे, या फिर आपके जैसे गुरु हो जो बताने वाला हो, टेस्ट उससे आ जाए, है ना, तो वाकई में संस्कृत पढ़ना इतना आसान हो जाएगा. जैसे होता क्या है कि हम अपनी जो इंटरेस्ट होता है उसके हिसाब से चीजें करते हैं, तो टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा हम लोगों का. जी, मुझे लगता है संस्कृत, जब हम भी नाटक पढ़ा करते थे कॉलेज में, और तो मुझे लगता है कि थिएटर बड़ा इम्पॉर्टेंट है इस चीज़ के लिए, क्योंकि हम जब किसी चीज़ को, हम कोई श्लोक पढ़ रहे हैं और यदि हम उसका थोड़ा सा अभिनय भी करके दिखा पा रहे हैं या जस्ट हम उसके एक्सप्रेशंस देख के उसको पढ़ा पा रहे हैं, तो उसका मज़ा दुगुना हो जाता है, क्योंकि फिर वो याद भी रहता है और उसको उस भावनात्मक तरीके से ही पढ़ना मुझे लगता है बेस्ट है. जैसे कि फिल्मी गाने या फिल्मों की बात हो गई, तो हम उसमें इतनी रुचि लेते हैं और हमको विजुअल्स दिख रहे होते हैं, हमको वो चीजें याद हो जाती हैं. सिमिलरली मुझे लगता है संस्कृत का भी है, जब हम मेघदूतम या अभिज्ञान शाकुंतल जैसे कुछ पढ़ते हैं, नाटक पढ़ते हैं, काव्य पढ़ते हैं, तो मुझे लगता है विजुअलाइजेशन बहुत जरूरी है. और मुझे लगता है डांस या थिएटर वो विजुअलाइजेशन में बहुत हेल्प करता है, क्योंकि आप सडनली कुछ भी पढ़ते हैं, आप उसको सोचने लगते हैं कि ये कैसे हो सकता है, या यदि आपने ट्रेनिंग ली है तो आप तुरंत सोचने लगेंगे कि इसको मैं दिखा कैसे सकती हूँ, मैं इसको अपने शरीर के माध्यम से कैसे प्रेजेंट कर सकती हूँ. और मतलब इट जस्ट ओपन्स अप योर इमेजिनेशन अलॉट. तो आई थिंक संस्कृत के छात्रों को यदि वो थिएटर भी पढ़े, मतलब साहित्य के छात्र तो पढ़ें, थिएटर भी कुछ करें प्रैक्टिकली, सो आई थिंक इट कैन बी वेरी वेरी हेल्पफुल इन देयर लर्निंग ऑल्सो. और आप ज्यादा सहृदय बन सकते हैं, मतलब ये तो सबसे बड़ी पहली बात होती है कि जो सहृदय है वही उसको एंजॉय कर पाएगा. तो मुझे लगता है सहृदयता बढ़ती है यदि आप और भी आर्ट्स के साथ इसको अलाइन करके और पढ़ें, और ना सिर्फ हम एग्जाम के लिए प्रिपेयर करें बट इसकी सच में सुंदरता देखें और फिर अध्ययन हो इसका. I think that's very beautiful. जी मैम, तो मैम मैं ऐसे ही ग्रंथों को मैं आगे ऐसे मैं सोच रहा था कि चीजें हम जैसे पढ़ते हैं तो सामने जैसे हम भविष्य में टीचर बने या चीजें हम दें, अगर जी प्रकार से चीजें दें कि हमारी जो एक संस्कृत भाषा में ध्यान है वो लोगों में बढ़े, है ना. जी. और मैं एक इंटरव्यू का वाक्य बताता हूँ. हमारे मित्र थे, वो संस्कृत में उनका इंटरव्यू था IAS में. अच्छा. उन्होंने ये बताया कि मैं साहित्य का विद्यार्थी था तो
इंटरव्यूअर ने उनसे पूछा कि आप साहित्य लिए हो संस्कृत में, तो उसका प्रशासन में कैसे यूज करोगे, है ना जी। तो वो कहे कि भाई साहित्य का उन्होंने पूरी संस्कृति रूप में दिया, तो कहे कि ये व्यवहार रूप में कैसे प्रासंगिकता है इसकी जी। तो वही चीज है, हम क्या करते हैं प्रैक्टिकली जो चीजें होनी चाहिए जैसे उसकी प्रायोगिकता है, यानी हम उस संस्कृति को कैसे एडॉप्ट कर रहे हैं, अर्थात सा हृदय वाला जो कंसेप्ट है कि एक पवित्र विचार हो जाए हमारा, है ना, है ना। तो उसका प्रशासन में तो रोल है ही है, अगर आपका पवित्र मन है तो जाहिर सी बात है कि ईमानदार प्रशासनिक पद पे आप अच्छा कार्य करेंगे। ये तो आप बहुत ही आइडियल बात कह रहे हैं वैसे। हाँ हाँ, तो आइडियल बात हो गई नहीं, अगर एक संस्कृत का बंदा वाकई अगर वो प्रशासनिक पद पे है। मैं समझ रही हूँ आपकी बात, पर बस मुझे लगता है कि अभी के दुनिया में ये कितना हो सकता है सार्थक, वो मुझे नहीं पता, पर बिल्कुल इच्छा तो यही है कि ऐसे हो और ऐसे सहृदय लोग बने और ऐसी जगहों पे जाएं। और तो मेरा यहाँ पे इसलिए ये विचार आया कि अगर विषय को इस प्रकार से पढ़ा जाए कि उस विषय की जो एक प्रासंगिकता है वो भंग ना हो जी, वाकई में साहित्य पढ़ रहे हैं तो उस जैसे आपने अभी पढ़ा रही थी आप तो, या बता रही थी जो भी चीजें जी, तो हमें लगा कि ऐसे होना चाहिए कि इस प्रकार से अगर हम लोगों को बताया जाए या हम लोग चीजें आगे बढ़ाएं इसको जी, तो बहुत अच्छा रहेगा जी। हम लोगों ने अभी हमारे यहाँ सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी में एक इंटर्नशिप प्रोग्राम हुआ था, तो हमने उसमें एक एक्सपेरिमेंट किया था कि नाट्यशास्त्र का जो पहला अध्याय है उसके कुछ श्लोक लेके, हमारे एक प्रोफेसर है उन्होंने कुछ श्लोक लेके उसको फिर से लिखा और उनको नाट्य प्रयोग की दृष्टि से लिखकर, और बच्चों को आई थिंक 100 या 150 बच्चे थे पर उनको ग्रुप्स में डिवाइड करके, और फिर एक नाट्य प्रस्तुति जैसी तैयार की जो कि सिर्फ प्रथम अध्याय की प्रस्तुति थी, पर वो बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था क्योंकि उससे दो तीन चीजें हुई। एक तो लोगों को पहला अध्याय क्लियर हो गया कि था क्या, श्लोक याद हो गए, और उन्होंने एक्टिंग की तो वो उसमें बहुत दिलचस्पी लेके और वो कर रहे थे। तो मतलब मुझे हमेशा ये लगता है, इवन जब मैं कॉलेज में थी और हम लोग बहुत हमारा अनुसंधान केंद्र तब से चला आ रहा था और हम लोगों ने बहुत से नाटक किए, और वो सब नाटकों की बहुत सारी चीजें सिर्फ इसलिए याद रह गई क्योंकि वो हम लोगों ने नाटक के रूप में मंच पर प्रस्तुत किया था। शायद हम सिर्फ क्लास में पढ़ते तो उतना याद ना भी रह पाता, पर तो वो बड़ा इंटरेस्टिंग एक एक्सपेरिमेंट है। और मुझे लगता है कि संस्कृत जो छात्र पढ़ रहे हैं, साहित्य स्पेशली जो पढ़ रहे हैं, उनके साथ अगर इस तरह के मंच के प्रयोग भी होते रहे देश भर में तो वो बहुत सार्थक होगा क्योंकि उससे बहुत सीखने को मिलता है। और मतलब जब मैं सोच भी रही थी कि नृत्य या डांस फॉर्म संस्कृत ड्रामा में कैसे लैंड करते हैं, मुझे लगता है वो दोनों आपस में इतने जुड़े हुए हैं क्योंकि अभी भी जब बच्चों को सिखाना होता है मुझे लगता है कि सिर्फ स्टेज पे चलना कैसे है वो भी नृत्य का ही अंग है, क्योंकि अपना सौष्ठव रख के कैसे चलना है, सीधे चलना है, पैर कैसे रखने हैं, हाथ कैसे रखने हैं। कई बार बच्चों को लगता है कि हम डायलॉग बोल रहे हैं तो हाथों के साथ क्या करें, तो जस्ट हाथों को किस किस तरह से रखना है, क्या हम हस्तर्स यूज कर सकते हैं कहाँ, तो इट्स ऑल डांस। इवन जब कैरेक्टर्स को खड़ा करते हैं स्टेज पे नाटक में तो कोई दो कैरेक्टर यहाँ रहेंगे, एक कैरेक्टर यहाँ, यदि ये यहाँ जा रहा है तो ये यहाँ, तो इट्स ऑल कोरियोग्राफी ऑल्सो। सो मुझे लगता है कि जितना थिएटर में डांस भी उतना ही मिला हुआ है जितना डांस में थिएटर, सो इट्स ऑल वन। एंड वो बड़ी ब्यूटिफुल प्रोसेस है फॉर मी, आई हैव बीन अ डांसर मोस्ट ऑफ माई लाइफ, पर थिएटर भी बहुत साल से कर रही हूँ कॉलेज के दिनों से, तो मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज लगती है कि कैसे हम हर चीज में डांस देख पाते हैं और हर चीज में थिएटर देख पाते हैं, एंड सडनली द होल लाइफ बिकम्स लाइक दैट, क्योंकि आप उससे खुद को अलग नहीं कर पाते और आपको हर चीज में कुछ दिखता रहता है, चलते हुए, बैठते हुए, बात करते हुए। सो आई थिंक बड़ा एक सुंदर एक्सपीरियंस है वो। जी मैम, बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपसे, आपसे आपकी क्लास लेके बड़ा अच्छा लगा, मेरी जिज्ञासाएं जो जिस प्रकार से मैं चाह रहा था तो मुझे नहीं पता कितनी थी, मोर ऑफ अ डिस्कशन और डायलॉग आई थिंक। काफी इनोवेटिव थोड़ा आपके जो तरीके हैं वो जो समझाने के वो काफी अच्छे हैं, तो आगे से अगर चीजें आपके साथ कुछ जानना हो, जोड़ना हो तो बिल्कुल बिल्कुल आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरे पूरे नाम के साथ @gmail.com, kalyanifagre@gmail.com, एंड आप लोग मुझे मेल करेंगे तो मैं जरूर, आई विल आल्सो रिप्लाई, एंड यू कैन रीच आउट टू मी, आस्क, एंड वी कैन डिस्कस। जी, धन्यवाद मैम। बिल्कुल ठीक है, और कोई
कुछ पूछना चाहता है या बात करना चाहते हैं? PhD इज इन डांस एंड ड्रामा. वैसे तो सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी भी जो है वो PhD ऑफर करती है. टॉपिक आप ले सकते हैं थिएटर का भी. उसके अलावा आई थिंक कि शास्त्रा यूनिवर्सिटी माइट ऑल्सो ऑफर. आई विल हैव टू लुक इट अप. आई डोंट नो. ये मैं आपको थोड़ा सा ढूंढ के और बता सकती हूँ. इफ यू कैन ड्रॉप योर ईमेल तो आई विल गेट बैक टू यू with this information if you are interested in pursuing a PhD in drama or dance. Excuse me, मैं दर्शना हूँ. आप भोपाल परिसर से है क्या? जी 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 भोपाल से. ओके, मैं अगरतला कैंपस से हूँ. डॉक्टर दर्शना रॉय, योग डिपार्टमेंट असिस्टेंट प्रोफेसर. ओह वंडरफुल. हेलो, नमस्कार. या ओके, ठीक है, मिलते हैं कैंपस. तो हम लोग तो है, तो हमारा एक ही यूनिवर्सिटी है. जी, कभी ना कभी मिलेंगे. आपका शुभ नाम प्लीज. कल्याणी फगरे. ओके ओके ओके, थैंक यू. जी उदय जी, आई विल नोट दिस ईमेल. थैंक यू सो मच. ओके मैम, मेरा एक क्वेश्चन था. जी मैम, एम आई ऑडिबल? जी सुपर्णा जी. Yeah, you're audible. मैम, मेरा ये क्वेश्चन था कि जहाँ पे हम लोग जैसे किसी ड्रामा में, जैसे विज्ञान शकुंतलम या किसी ड्रामा में कुछ स्टेज पे कुछ समझाना हो, जैसे जनांतिक में कुछ बोलना हो, या फिर जो वहाँ पे जो मुद्राएं करते हैं, या फिर भाड़ में जो लासंग है, ये सारे क्या वो नृत्य के अंडर में ही आते हैं? मतलब हम उस सारे पोस्चर से और उसी से स्टेज पे समझा सकते हैं क्या? तो वो नृत्य के अंडर नहीं आएंगे, पर नाट्य शास्त्र में एक पूरा अध्याय है जिसमें अंग उपांगों के बारे में दिया हुआ है. तो वो थिएटर में भी इट इज एज मच रेलेवेंट एज इट इज इन डांस. तो जो जैसे आप बात कर रहे हैं कि जो थिएटर में अगर डायलॉग बोलते वक्त कोई हस्तज यूज करते हैं, तो वो हस्त पर्टिकुलरली नृत्य के लिए है, ऐसे नहीं है. नाट्य शास्त्र में तो पूरा एक अलग अध्याय ही है अंग उपांगों पे. तो जी, बट okay, हाँ, वो आगे अभिनय में आएगा. अच्छा अच्छा जी. वेरी इंटरेस्टिंगली मैं आप सबके साथ शेयर भी करना चाहूंगी. जिन लोगों को नहीं पता है, तो सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी की एक बड़ी खास बात है कि हम लोग एक रूपक महोत्सव करते हैं हर साल, जिसमें कि अभी वो दो हिस्सों में डिवाइडेड होता है. पहले जोनल लेवल पे अलग अलग कैंपसेज और महाविद्यालय आते हैं, और वो एक एक कोई भी नाटक, इस साल उसमें प्रहसन थे, तो इस तरह से कोई भी एक रूपक का वो ले लेते हैं, कभी प्रहसन, कभी नाटक, कभी कुछ. और उनपे सब परिसर नाटक तैयार करते हैं, और उनका एक बड़े स्तर पर महोत्सव होता है, विच इज वेरी इंटरेस्टिंग. तो अगर आप लोगों को कभी मौका मिले तो आप लोग जरूर से देख सकते हैं. आजकल उसे ऑनलाइन भी दिखाते हैं, और साहित्य के जो छात्र हैं स्पेशली, उनके लिए ये है कि वो देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि कैसे नाट्य जो आपने पढ़े हैं उनका प्रयोग किस तरह से हो रहा है. और सब अब ये बहुत सालों से हो रहा है, तो अब तो बड़े कुछ कैंपसेस में या कुछ स्टूडेंट्स भी बड़े परिपक्व हो गए हैं संस्कृत नाट्य के विधा में. तो आई थिंक अगर कभी आप लोगों को मौका मिले तो वो जरूर देखिए, अगर आपको इंटरेस्ट आया है इन नाट्य शास्त्र. ओके, सो अनंता जी, आई थिंक वी कैन सम अप द सेशन फॉर टुडे. Thank you, ma'am. Ma'am, am I audible? Yes, yes, you are. Thank you, ma'am. Thank you for being with us. I am very grateful to you for calling me here, and it was a wonderful, wonderful session interacting with everyone. Okay. थोड़ा मुझे कट रहा है. आई डोंट नो बाकी लोगों को कट रहा है कि नहीं, पर मुझे आपकी आवाज थोड़ी सी कट रही है, सुनाई नहीं आ रहा. Now am I audible? Better. BSCCI Search to Research के तरफ से हम लोग जो
आज का सेशन आयोजित किए थे डांस एंड डांस फॉर्म्स फॉर संस्कृत ड्रामा एंड लिटरेचर। आज हम लोगों के मुख्य वक्त्री के रूप में उपस्थित थी श्रद्धेय अध्यापिका अतानी फागरी महाशया केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय भोपाल परिसर से। मैम को हम सब के साथ जुड़ने के लिए और हम सबको मार्ग प्रदर्शन करने के लिए मैं विशेष रूप से धन्यवाद तथा प्रणाम निवेदित करता हूँ, श्रद्धांजलि निवेदित करता हूँ मैम को हम सबके साथ जुड़ने के लिए और हम सबको दिशा दिखाने के लिए। संस्कृत में गवेषणा के बहुत सारे नए नए विषय उद्भावित हो सकता है, हम लोग सोच सकते हैं तो वो उद्भावित हो सकता है और उन चीजों को हम लोग अलग अलग तरीके से सोचेंगे तो नए नए चीजें आ सकते हैं। आज स्पेशली ये मेरा शोध कार्य समाप्त हो चुका है लेकिन एक नया और एक चीज मैं सीखा आज, जो कि अगर बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जहां बहुत सारे रिसर्च होते हैं वो प्रैक्टिकल किया जाता है फील्ड वर्क के माध्यम से और सारे चीजों के माध्यम से, भाषाओं में कैसे हो सकता है, विशेष रूप से संस्कृत भाषा में कैसे हो सकता है। सबसे ज्यादा हमारे बंगाल में ये चर्चा है कि संस्कृत इज अ डेड लैंग्वेज, तो यहाँ पे चर्चाएं बहुत कम है चीजों के, लेकिन संस्कृत के विषय में अगर हम लोग नए नए शोध कार्य को सोचेंगे, नए नए रिसर्च टॉपिक को हम लोग सोचेंगे, प्रैक्टिकली उसको हम लोग सोचेंगे तो इतने सारे चीज निखार के बाहर आ सकते हैं और जिन चीजों से हम लोग अपने शोध कार्य को अपने थीसिस को बहुत अच्छे तरीके से बना पाएंगे, इतना विश्वास है। आज के इस सेशन के बाद शायद ये ऑलरेडी रिकॉर्डिंग भी होगा, बाद में यूट्यूब में भी हम लोगों के बीएसएससीएल सर्च रिसर्च के एक टोटल प्लेलिस्ट बना हुआ है। आप लोग जो भी यहाँ पे उपस्थित हैं पार्टिसिपेंट्स, आप लोग सभी, मैं स्पेशली कल्याणी फागरे मैम को, दर्शना मैम को, चंद्रकांत सर को, मैं स्पेशली उन सबको सेंड कर दूंगा, सभी अध्यापक अध्यापिकाएं मान्यवर मान्यवराएं हैं, मैं सबको अलग अलग सेंड कर दूंगा। और जो भी शोध छात्र छात्राएं यहाँ पे उपस्थित हैं, जो भी साहित्य इन सब चीजों से जो भी जुड़े हुए हैं, आप लोग सिंपली यूट्यूब में जाके बीएसएससीएल सर्च टू रिसर्च सर्च करेंगे, वहां हम लोगों के सभी सेशंस जो हैं यूट्यूब में उपलब्ध हो जाता है। मैं सच में ही आज वाक रुद्ध हूँ, इसलिए मैं अनौपचारिक रूप में, नॉन फॉर्मल रूप में मैं आज वोट ऑफ थैंक्स दे रहा हूँ, मैं क्षमा करें, क्योंकि सच में मैंने जितने सारे डांस फॉर्म्स आज मैं देखा हूँ उन चीजों को लेकर हम लोग संस्कृत के साथ रिलेट करके, स्पेशली नाट्य शास्त्र हो, कालिदास के नाटकों को, भास के नाटकों को लेकर हो, हम लोग नए नए क्या क्या शोध कर सकते हैं इन विषयों को लेकर, बहुत सारे चीज हम लोग जान पाए हैं, जो भी उपस्थित विद्यमान जो भी शोध छात्र छात्राएं हैं वो सब भी जान पाए हैं, इतना विश्वास है तरफ से। ये इस प्रोग्राम में जो जो आज उपस्थित थे उन सबको हम लोग भूयिष्ठ धन्यवाद निवेदित करते हैं, उपस्थित सभी को प्रणाम। चंद्रिमा को अभी मैं अनुरोध करूंगा शांति पाठ के माध्यम से आज का जो प्रोग्राम है वो समाप्त करें। चंद्रिमा, थैंक यू। ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। नमस्कार मैम, प्रणाम। थैंक यू मैम।